आज हम लंग्स के प्रॉपर ऑक्सीजनेशन के लिए, जिनको कोल्ड कॉफ रहता है, बंद नाक खोलने के लिए, नीरसता बेचैनी दूर करने के लिए, कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए एक बहुत ही सरल तरीका है। इसके लिए आपको सुखासन में बैठना है या फिर आप पद्मासन में बैठ सकते हैं। हाथों को कैंची के जैसे बना के बाएं हाथ को दाएं बगल में रखना है, ऐसे अंगूठा ऊपर की ओर रहेगा। दाएं हथेली को बाएं बगल में रखना है, अंगूठे ऊपर के ऊपर रहेगा, इस तरह से। अब दोनों भुजाओं से हाथों को दबाना है। नेत्र बंद करके धीरे धीरे लंबी सांस लेनी और धीरे धीरे लंबी सांस निकालनी और अपना ध्यान सांसों पे रखना है। इसे हम पहले हम 7 बार करेंगे, फिर धीरे धीरे बढ़ा के 9 बार करेंगे और फिर इसको 12 बार करेंगे। इसको हम दिन में 2 बार करेंगे और ज़्यादा बार भी कर सकते हैं। रेगुलर प्रैक्टिस से आपको फ़ायदा होगा।